तो गाइस ये बंदा क्या चीज है यार, इसे बंदों को मार रहा है यार, समझ ही नहीं आ रही कैसे मार रहा है। तो गाइस ये चक्कर इस लड़की की गेम, ये चक्कर है गाइस। 10 गोलियों में बंदा लोग यार। ये देखें गाइस, गाइस ये देखिए यार, क्या चीज है यार भाई। انت نعيد الفايت تاني. नो कर दिया। ओ भाई फिर से मौका देती है। ओ भाई मर भी जाए यार। कौन मुकाबला कर सकता है कमेंट में जरूर बताना, कमेंट में।